पेट्रोल नहीं है भैया। ये क्या चल रहा है? हेलो, कैसे हैं सर? बस ठीक है सर। जी फुल कर दीजिए। वीडियो बनाने इधर आप लोगों को छांव करनी चाहिए थी। खतरनाक गर्म हो रहा है सर, कैसे झेल लें? ओह नो। अचानक धूप, अचानक ठंडी। हाँ लीजिए 425। थैंक यू सर। क्या बात, इधर की पेड़ पत्ती काटी गई है, सही है। काफी ज्यादा पेड़ बाहर भी आ जाते हैं, निकलते निकलते पेड़ की छटाई हुई है।